यो दोस्तों, वेलकम टू डायनेमिक प्लेज। मैं हूँ डायनेमिक और ये है मेरे चैनल की पहली वीडियो। एक नए चैप्टर, एक नई जर्नी और एक पूरा का पूरा गेमिंग मैडनेस लेकर चलते हैं अपनी गेमिंग की ओर। और हाँ, इस चैनल पर बस गेमिंग की ही वीडियो आएंगी, वो भी माइनक्राफ्ट। और आज हमने बनाया ये ऑटोमेटिक चिकन फार्म, ये रहा। और ये है फर्नेंस, इसको भी हम ऑटोमेटिक करेंगे अब। तो सबसे पहले नीचे चलते हैं आराम आराम से। ओहो, गेम लैग हो गया। आराम आराम से, आराम आराम से। अब क्लच, क्लच ये ये रहा चिकन फार्म, ये रहे चिकन। ऊपर चल के दिखाता हूँ। ये इस चिकन फार्म में ये है कि जितने ज़्यादा चिकन होंगे उतने ज़्यादा फूड होगा और उतने ज़्यादा एग्स होंगे। ये है फर्नेंस का बता ही दिया था, इसको हम भी ऑटोमेटिक करेंगे अभी। और इसमें इस चैनल पर हम अपने नॉर्मल बोरिंग वर्ल्ड को एक अच्छे सुविधा वर्ल्ड में बदलेंगे, जिससे वर्ल्ड अच्छा लगेगा। सबसे पहले ये बनाते हैं, इसको आप इंजॉय करो इतने।
फार्म बन के रेडी हो गया। और प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर देना।